हाय समस्त को मन नमस्कार केमती अच्छे आपण मैंने समस्ते आशा करुँची आपण मैंने समस्ते भल थे मुझे बहुत भल अच्छी आज आपण मानक पुणी बहुत भल जिनसटे नहीं कि आसी खास लेडीज मानक सरप्राइज कौन हो आपण मैंने कमेंट माध्यम जनातु नेक्स्ट वीडियो रे जहाँ देखी कही जो मैंने देखी थे मन रखी थे चलतु डेरी न करिकी ओपन करवा कौन अच्छी ये भितर यहाँ मु मिशो रे ही मगई थी मे 3 रे ऑफर थिला से टाइम रे मगई थी मु यहाँ मु एक्चुअली मु मगेनी मो हजबैंड मगई मो पाई मैरेज एनिवर्सरी गिफ्ट बर्थडे गिफ्ट दुईटा भितर कोटा ओपन करवा कहतु आपण फास्ट लैवेंडर कलर टा देखे दउछि आपण माने मो वीडियो केमती कौन लगुच कमेंट करंतु देखंतु मो चैनल को सब्सक्राइब करंतु फॉलो करंतु जहाँ द्वारा मो वीडियो आपण मानक पाखरे जल्दी पहुँची पारिबो आउ आपण माने मते सजेस्ट करंतु ए वीडियोटा आणंतु से वीडियोटा आणंतु जो मानकर कमेंट अधिका थिबो जो जिंस ऊपर मु से वीडियोटा आनिबी कॉटन टा एटा कॉटन ड्रेसटा पटियाला सूट लैवेंडर कलर लॉन्ग हाथ अच्छी फ्रंट रे एमती अच्छी एठी एमती बॉर्डर दिया हिची केमती कौन लगुच आपण मैंने कमेंट माध्यम जनइबे यार दुपट्टा मध्य अच्छी बहुत भल अच्छी पटियाला पेंट यार प्राइस अच्छी फोन पे कले 437 सीओडी कले 475 कॉटन फैब्रिक पटियाला सूट सलवार सूट आपण मानकु जदि पसंद होची आपण माने मते कमेंट करंतु रहिली जय जगन्नाथ आउ गोटे सूट नेक्स्ट वीडियो रे देखिबा रहिली जय जगन्नाथ।